नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल वाइज राइज में स्वागत है। अगर आपने हमारा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें ताकि हम और बेहतरीन वीडियोस आपके लिए बना के लाएं। तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो शेयर करना ना भूलें। आज हम बात करेंगे सर्दी की। दोस्तों, मौसम में बदलाव हो रहा है और बदलते मौसम में सर्दी और जुकाम का होना आम बात है। अगर हम जल्दी से इसका इलाज नहीं कराते तो हालात और भी बदतर हो जाते हैं। सर्दी जुकाम से बचने के लिए ज़रूरी है कि हम अपनी सेहत का ख्याल रखें और बदलते मौसम में कुछ बातों का खास ध्यान रखें, जैसे बहुत ठंडी चीज़ खा लेना, सर्द गर्म हो जाना, वायरस एवं बैक्टीरिया से इन्फेक्शन होने से, धुएं और एलर्जी से और अनेकों ऐसे कारण हैं जिसकी वजह से हमें सर्दी जुकाम हो जाता है। सर्दी लगने के बहुत से लक्षण होते हैं, लेकिन कुछ प्रमुख लक्षण जैसे सिर दर्द, बदन दर्द, गले में खराश का होना, खांसी का होना, नाक का बंद हो जाना, लगातार नाक बहते रहना, लगातार छींके आना इत्यादि हैं। तो आइए जानते हैं कि अगर आप इस समस्या से जूझ रहे हैं तो क्या वो घरेलू उपाय हैं जिनको करने से आप सर्दी जुकाम को दूर भगा सकते हैं या फिर आने से रोक सकते हैं। अदरक वाली चाय। सर्दी होने पे आप अदरक वाली चाय को पी सकते हैं। अदरक की प्रकृति गर्म होती है। यह शरीर में गर्माहट पहुंचाती है, जिससे आपको सर्दी जुकाम में राहत मिलती है। नमक वाली चाय। अगर आपके गले में खराश हो तो आप अपनी चाय में थोड़ा सा नमक या कहे कि एक चुटकी नमक डालकर पिएंगे तो आपको खराश से राहत मिलेगी। ध्यान रखें, नमक बहुत ज्यादा ना हो, इससे आपकी चाय का स्वाद बिगड़ सकता है। नमक के पानी से गरारे करना। हल्के गुनगुने पानी में थोड़ा सा नमक डालकर गरारे करने पर भी आपके गले को आराम मिलता है। तुलसी की पत्तियां। तुलसी की पत्तियों की चाय पीने से खांसी और जुकाम में काफी राहत मिलती है। अदरक और शहद। आधा चम्मच अदरक के रस के साथ 1 चम्मच शहद मिला लें और फिर उस शहद को खाने से खांसी और बंद गले में काफी आराम मिलता है। खसखस और बड़ी इलायची। आधा चम्मच खसखस और एक बड़ी इलायची को 1 गिलास दूध में डालकर उबाल लें और फिर वो दूध पिएं। इससे आपके बदन दर्द में काफी राहत मिलती है। छुआरे और दूध। छुआरे को दूध में उबालकर पीने से भी सर्दी जुकाम में राहत मिलती है। उम्मीद है दोस्तों आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो शेयर करना ना भूलें।